हेलो दोस्तों, एक इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों जैसे कि हमारे पास आया है 3055 एम्पलीफायर। 3055 एम्पलीफायर में इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ बोर्ड। तो गाइस इसमें जो हमारी ऑडियो की प्रॉब्लम है वो दिक्कत है। तो दोस्तों ये हमारे इधर का जो रहता है, हमारा ऑडियो सेक्शन रहता है और वो हमारा रहता है जिधर हमारा ये सप्लाई सेक्शन है, ये वाला हमारा सप्लाई सेक्शन है। ठीक है दोस्तों, और उधर जो हमारी रेजिस्टेंस लग रही है जो सी मैं आपको दिखा रहा हूँ वे ग्रीन वाली, तो उधर हमारे ट्रांजिस्टर का एरिया रहता है। तो गाइस मैं जैसे कि आपको अभी दिखाता हूँ इसे चला के क्या दिक्कत है, इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो जैसे कि मैंने इसमें सीरीज बोर्ड में लगा रहा हूँ अभी से आपके सामने। ठीक है दोस्तों, तो मैंने इस सीरीज बोर्ड में लगाया और मैं अभी आपको चेक कराता हूँ इसमें क्या दिक्कत हो सकती है। अभी थोड़ा सा वायर हमारा सही नहीं लग रहा है। तो और गाइस हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है। साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, जिससे कि आपको इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड न्यू वीडियो मिलती रहे डेली। तो दोस्तों जैसे कि मैं अभी आपको दिखाता हूँ, हमारा ये चल चुका है। ठीक है, तो यहाँ से हमारा तो गाइस इसमें एक कार्ड भी लगा रखा है अलग से, जो सा कि हमारा कल मैंने आपको दिखाया था कैसे लगाते हैं उस कार्ड को। तो दोस्तों ये वाला हमारा कार्ड लग रहा है और मैं अब आपको ये ऑक्स लीड लगा के दिखाता हूँ कितनी हमारी आवाज़ आ रही है इसमें। जैसे कि मैं आवाज़ बढ़ा रहा हूँ तो दोस्तों इसमें बहुत कम आवाज़ है। इसमें ये वाले भी वायर लग रहे हैं जो कि हमारे कॉलम में चेक करने के लिए। तो जैसे कि मैं मंदी तेज़ आवाज़ कर रहा हूँ तो कच कच की आवाज़ आ रही है। ठीक है दोस्तों, और बिल्कुल स्लो आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों इसमें क्या करना पड़ता है मैं आपको अभी बताता हूँ। सबसे पहले मैं आपको वॉल्यूम चेक करा देता हूँ। ठीक है, यहाँ पे भी हमारा गाना बज रहा है, जो कि सॉन्ग प्ले हो रहा है, और यहाँ पे भी हमारा सब चीज़ सही है, जो कि मैंने सर्किट में देख लिया था पहले, क्योंकि हमारा ये खुल रहा था। मैंने सोची कि इसके ऊपर वीडियो बनाई जाए, तो ये हमने खोल रखा था। तो गाइस मैंने अब वीडियो के लिए मैंने इस पर लगा रखा है, जो कि आपको क्या चेंज इसमें चेंज करना होगा। जैसे कि हमने तीनों चारों वॉल्यूम तो ठीक है, बस जो सी हमारी ये मैन वाली जो सी मैंने आपको दिखाई थी, जो ये मैन वाली वॉल्यूम है, ये हमारी चेंज कर देनी होगी और आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो दोस्तों मैं आपको अभी करके दिखाता हूँ वॉल्यूम चेंज, और फिर मैं आपको इसमें साउंड सुनाता हूँ क्या हमारी प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाती है या नहीं। तो दोस्तों जो से आप स्लो प्रो वो आती है, जैसे कि वॉल्यूम स्लो आ रही है 3055 बोर्ड में, बिल्कुल ही मंदी आ रही है, या तो आपका जैसे वॉल्यूम ठीक है, या तो आपका ट्रांजिस्टर भी ख़राब हो सकता है, क्योंकि हमारे ट्रांजिस्टर भी हमारे ख़राब हो जाते हैं जो लोकल वाले रहते हैं। तो दोस्तों एक बार पहले वॉल्यूम चेंज कर देनी होगी, और फिर ट्रांजिस्टर को आपको पहले ट्रांजिस्टर तो चेक करने का मैंने तरीका बता ही रखा है वैसे। तो पहले ट्रांजिस्टर चेक करने होंगे, फिर वॉल्यूम चेंज करनी होगी। ठीक है दोस्तों, और उस पर ट्रांजिस्टर पे मैंने बता ही रखा है आपको कितनी कितनी रीडिंग आनी चाहिए कौन से टर्मिनल पे। तो दोस्तों मैं अभी आपको दिखाता हूँ, सब इसके वॉल्यूम के कनेक्शन सेम है। तो जहाँ पे हमारे आउटपुट है और ग्राउंड है, इनपुट है, जो कि हमारे कार्ड से आ रही है लेफ़्ट राइट इनपुट। तो दोस्तों ये वाली पहले आपको ग्राउंड लगाना होगा, जौन सा कि हमने कार्ड में लगा रखा है ग्रीन वाला हमारा ग्राउंड हो गया, और जौन सा कि हमारा लेफ़्ट और राइट इनपुट हो जाएगा, येलो और रेड। ठीक है, तो दोस्तों मैं सही से अभी दिखाता हूँ, इसमें सोल्डिंग नहीं हो पा रही है। तो इसमें ग्राउंड के ऐसे कनेक्शन कर लेंगे, और आउटपुट के भी और इनपुट के भी। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारा ग्राउंड लग चुका है, और जो हमारे इनपुट रहता है, जो से कि हमारे कार्ड से आ रहा है, वो वॉल्यूम की थर्ड पिन से दे देंगे। ऊपर नीचे कोई से भी दे सकते हो, जैसे कि लेफ़्ट और राइट कोई से भी आप दे सकते हो। ठीक है, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ अब, ये हमारे इसमें इनपुट है, ये वाली तीसरी टर्मिनल, जो से कि हमारी वॉल्यूम रहती है 100K की रहती है ये वॉल्यूम। और अगर आपके इसमें 100K की में 3 टर्मिनल वाले हो, तो आप 3 वाले भी इसमें लगा सकते हो दोस्तों, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। जैसे 3 टर्मिनल वाली आती है, जो हमारी ये 100K की रहती है हमारी वॉल्यूम, उसमें 3 टर्मिनल वाली भी आती है, तो उसमें भी सेम रहते हैं हमारे ग्राउंड, आउटपुट और इनपुट। तो दोस्तों किसी किसी में जैसे कि हमारे टेबल में लगा देते हैं, तो ये वाले हमारे उसमें काम करते हैं, जैसे कि ग्राउंड हो गया, आउटपुट हो गया और इनपुट हो गया। तो ऐसे आप उसकी जगह 3 पिन की जगह आप 6 पिन वाली लगा सकते हो। वही सेम कनेक्शन है ग्राउंड, आउटपुट और इनपुट, जैसे कि मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ। तो ये हमने ग्राउंड लगाया, और जोन से कि हमारे अब ये ऊपर नीचे जोन से हमारे ब्लैक और रेड वाले बचे हैं, ये आउटपुट में लग जाएंगे, जैसे अभी मैं दिखाऊंगा आपको। तो ये हमने लगा दिया ग्राउंड का, और ये हमारे आउटपुट के जोन से कि टर्मिनल के
बीच वाले पिन में लग जाएंगे, जैसे कि मैं अब आपको दिखा रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, तो ये वाले हमारे बीच वाले पिन में लग जाएंगे, जो इसके टर्मिनल रहते हैं सोके की वॉल्यूम पर। तो दोस्तों मैंने कनेक्शन कर चुका हूँ, और फिर मैं आपको दिखाता हूँ। जो सा हमारा रेड बच रहा था वो आप ग्राउंड पे लगा सकते हो। वो ग्राउंड पे कह रहा हूँ, जो सा कि हमारी लेफ़्ट और राइट रहती है इनपुट, उस पर लगा सकते हो, तो वो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो गाइस मैं आपको दिखाऊंगा बिल्कुल ही इस पर आपको, जैसे कि अभी मैं दिखाता हूँ वॉल्यूम तेज़ और मंदी करके। तो जैसे कि मैं मंदी आवाज़ कर रहा हूँ और तेज़ कर रहा हूँ, तो गैस बिल्कुल अच्छा वर्क कर रही है। तो गैस आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। इसे जो हमारी रहता है टर्मिनल, वो रहती है सोके की वॉल्यूम बदलने पर आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो ऐसे आप कर सकते हो अगर आपकी मंदी आवाज़ आती है तो। आई होप गैस आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम, जय हिंद।